السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، ہماری گفتگو آج سلسلہ کلام قرآن مجید کی ایک آیت جو سورۃ توبہ کی ہے اس کے ارد گرد جاری تھا، جس میں اللہ نے دنیا کی آٹھ محبتوں کا تذکرہ کیا. آٹھ محبتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا کہ اگر یہ اللہ، اس کے رسول اور اس کے راستے میں کوشش، جس کو ہم جہاد سے تعبیر کرتے ہیں، اگر زیادہ ہو جائیں تو پھر انتظار کرو اللہ کے عذاب کا. یہ آٹھ محبتیں کون سی ہیں؟ قرآن مجید کہتا ہے قل ان کان آباؤکم، کہو اگر تمہارے باپ، باپ میں کون کون ہے؟ باپ ہے، دادا ہے، جو بھی باپ کے زمرے میں آتے ہیں. یہ عربی کا ایک انداز ہے، اس زبان کی تعبیر ہے. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، اور تمہارے بیٹے، و اخوانکم، اور تمہارے بھائی. دیکھیے، اصحاب اکرام نے ان ساری محبتوں کو اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں کبھی ترجیح نہیں دی. پہلے میں ان باتوں کا تذکرہ کروں، پھر اصحاب کرام کی زندگی سے انشاءاللہ میں ان دلیلوں کو پیش کروں گا کہ انہوں نے کس طرح دنیا کی ان محبتوں کو کبھی بھی اللہ کے اور اس کے رسول کے مقابلے میں ترجیح نہیں دی. وہ ازواجکم، اور تمہاری بیویاں، وہ عشیرتکم، اور تمہارا خاندان، تمہاری برادری، وہ عشیرتکم و اموال اقترفتموها، وہ مال جسے تم نے بڑی محنت کے ساتھ کمایا ہے، وہ مساکین ترضونها، اور وہ جگہیں، وہ مکانات جہاں تم رہتے ہو جس سے تمہیں محبت ہے. اگر یہ ساری چیزیں اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں زیادہ ترجیح دینے لگ جائے، ان کی محبت زیادہ بڑھ جائے، تب اللہ کہہ رہا ہے ان چیزوں کی محبت اپنی جگہ کے پر ہونا چاہیے، لیکن یہ محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ نہ ہو. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ ان سے محبت نہ کی جائے، یہ فطری چیز ہے، یہ ہمارے نیچر میں ہے کہ ان سے محبت کی جاتی ہے. باپ سے محبت ہوتی ہے، اولاد سے محبت ہوتی ہے، بھائیوں سے، بیوی سے، خاندان سے، مال سے، اپنی بستیوں سے، اپنے مکانات سے، کسے محبت نہیں ہوتی ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ان محبتوں کو قربان کر دیا جائے، ان سے محبت ہی نہ کی جائے، بلکہ ان سے محبت کی جائے لیکن اللہ اس کے رسول سے زیادہ نہیں، بلکہ ان سے کم کی جائے. اور جہاں یہ دونوں چیزیں ٹکرائیں تو وہاں پر اللہ اس کے رسول کی محبت کو ترجیح دینا چاہیے. یہ بات ہے جو یہاں لا کر بیان کی گئی ہے. اس آیت میں ایک بات جہاد سے متعلق ہے. جہاد عربی زبان میں کوشش کو کہتے ہیں. آج کل لوگوں نے اس لفظ کو بڑا بدنام کیا، بلکہ میں یوں کہوں کہ اس کو ہائی جیک کر لیا گیا ہے. جو اس لفظ کا معنی، مفہوم قرآن، حدیث، شریعت اسلامیہ بیان کرتی ہے، ان سارے معنی اور مفاہیم کو ترک کر کے لوگوں نے اپنی مرضی سے جہاد کے معنی اور مفہوم کو طے کر لیا ہے. آج
दहशतगर्दी के नाम के पर जितनी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कारकर्दगियाँ हो रही हैं, ये जिहाद नहीं है। इसे लोगों ने जिहाद बना दिया है, इसे मीडिया ने जिहाद बना दिया है, इसे शरीयत इस्लामिया ने, कुरान हदीस ने जिहाद से ताबीर नहीं किया है। जिहाद कहते हैं जुल्म के खात्मे की कोशिश, जुल्म को बढ़ावा देना, जालिमों को पनाह देना, ये जिहाद नहीं है। और इसके लिए बहुत सारी शर्तें हैं जो कुरान मजीद के अंदर, अहादीस के अंदर मिलती हैं। किसी मुसलमान या किसी गरोह को इस बात की इजाज़त नहीं है कि अपनी मर्ज़ी से जब चाहे किसी के पर अटैक करे, बिला वजह मासूमों की जान ले। कुरान मजीद इसका सख्त मुखालिफ है। वो ये कहता है मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसाद फिल अर्ध फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, कि अगर किसी ने किसी को बगैर किसी बुनियाद के पर उज़्र के, बगैर किसी जुर्म के कत्ल कर दिया, फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, तो वो पूरी इंसानियत का कातिल है। इसलिए कि उसके इस जुल्म, ज्यादती और नाजायज़ तरीके से कत्ल करने की बुनियाद के पर कत्ल के दरवाजे, जुल्म के दरवाजे खुलते हैं और एक सिलसिला जारी हो जाता है। और उसके मुकाबले में कुरान मजीद आगे कहता है सूरह मादा में वमन अहया फकअन्नमा अहया अन्नास जमीअ, जिसने किसी मासूम की जान को बचा लिया, उसके पर कोई हमला कर रहा था, आपने उसको बचा लिया, या उसकी जान खतरे में थी, आपने उसकी हिफाजत कर ली। कुरान कहता है फकअन्नमा अहया अन्नास जमीअ, तो उसने पूरी इंसानियत को ज़िंदगी अता कर दी। कुरान ने जितना सख्त कदम दहशतगर्दी, टेररिज्म, आतंकवाद के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया, दुनिया के किसी मजहब के अंदर आपको इस तरह की सख्त तालीम नहीं मिलेगी। कुरान अमन और शांति वाला दीन फैलाना चाहता है, दहशतगर्दी और आतंक वाला नहीं है। ये लफ्ज़ यहाँ पर इस्तेमाल किया गया इसलिए वजाहत करना ज़रूरी थी। जिहाद बड़ा वसी माना रखता है। जिहाद का मतलब होता है कोशिश, जिद्दोजहद। आदमी कोशिश करे किसी चीज़ को हासिल करने, बुराई को मिटाने के लिए, इल्म को हासिल करने के लिए, अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए, सब चीज़ें इसमें शामिल है। कुरान ने जिहाद अकबर किसको कहा है? सूरह फुरकान में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है वजाहिदहुम बिही जिहादन कबीरा, इस कुरान के ज़रिए सबसे बड़ा जिहाद कीजिए। आज हमारे लिए बड़ा बेहतरीन माहौल है, ज़राए हमारे पास हैं, चैनल्स हैं, हम उसके ज़रिए कुरान की तालीम को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को दुनिया के एक एक इंसान तक पहुँचाने की कोशिश करें। ये कुरान, ये दीन सिर्फ मुसलमानों के लिए अल्लाह ने नाजिल नहीं किया है, बल्कि ये पूरी इंसानियत, दुनिया के एक एक इंसान, एक एक फ़र्द के लिए है। हर किसी तक अल्लाह के दीन का पैगाम, उसकी तालीम पहुंचना चाहिए, ये हमारी कोशिश होना चाहिए। अगर असहाबे किराम ने इस दीन को फैलाने की तगोदौ ना की होती तो क्या आज यहाँ हम बैठे हिंदुस्तान के अंदर दीन इस्लाम हम तक पहुँचता, दुनिया के मुख्तलिफ इलाक़ों में मुसलमान नज़र आते? नहीं नज़र आते। ये उनकी कोशिश और तगोदौ और जिद्दोजहद का नतीजा है, उनके अखलास, उनकी जस्तजू का नतीजा है कि उन्होंने दीन इस्लाम को फैलाने के लिए इतनी मेहनत की कि आज दुनिया के कोने कोने में मुसलमान पाए जाते, इस्लाम का नाम लिया जाता है। तो सबसे बड़ा जिहाद कुरान मजीद की तालीम, उसकी तबलीग करना है, कुरान के अमन के पैगाम को, पीस के मैसेज को लोगों तक पहुँचाना है। ये हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। आज इस्लाम के बारे में, मुसलमानों के बारे में गलत फहमियाँ हैं, लोग अफवाहें फैलाते हैं, मुसलमानों को, इस्लाम को बदनाम करने की कोशिशें की जाती हैं। यकीनन ये कोशिशें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से जारी हैं, एक बहुत लंबा सिलसिला है, चलता रहेगा। वो शर के फैलाने में, बुराई के, अफवाह के, गलत बातों के पहुँचाने में ज़र्रा बराबर भी झिझक महसूस नहीं करते, डरते नहीं हैं, झूठ फैलाते हैं। तो हमारी ये कोशिश होना चाहिए कि जब वो बुराई को फैलाने के लिए इतनी मेहनत करते हैं तो हमें नेकी, सही बात, इस्लाम की असल हकीकत लोगों तक पहुंचाने में कितनी कोशिश करनी चाहिए। दुनिया अंधेरा फैलाने में लगी हुई है, हमें अल्लाह के नूर, अल्लाह की रोशनी और उसके दीन के उजाले को लोगों तक पहुंचाना है। ये हमारी ज़िम्मेदारी है, हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी है। अगर आप अपनी ज़बान के ज़रिए, तकरीर के ज़रिए, तहरीर के ज़रिए नहीं पहुंचा सकते अल्लाह का दीन, तो कम से कम
अपने किरदार, अपने अमल, अपनी बस्ती, अपने रहने सहने के अंदाज को ऐसा बनाइए जिसकी बुनियाद के पर लोग इस्लाम की तरफ रागिब हो सकें। लोगों के जहन व दिमाग से इस्लाम के बारे में गलत फहमियाँ ख़त्म हो जाए। लोग ये समझ बैठे हैं कि इस्लाम तशद्दुद वाला दीन है, यहाँ पर मार धाड़ पाई जाती है। ये चीज़ें हम ज़बान और अपनी तहरीर के ज़रिए ख़त्म नहीं कर सकते, अल्लाह ने हमको उसकी ताकत नहीं दी है। तो कम से कम अपना माहौल इस्लामी बनाइए, अपने घर में रहने सहने का तरीक़ा, अपनी बस्तियों को इस्लामी माहौल के अंदर ढालिए। उसके बाद देखिए कि बड़े बड़े दुश्मनान हमारे माहौल और माशरे को देखने के बाद कैसे इस्लाम की तरफ रागिब नहीं होते हैं। मैं इसकी एक मिसाल आपके सामने पेश करता हूँ। सीरत की किताब उठाकर देखिए, आपको इस वाक़े की तस्दीक हो जाएगी। हज़रत थुमामा बिन उसाल रज़ी अल्लाह तआला जो कि ताइफ़ के सरदार थे, वही बात जो आज हम देख रहे हैं मीडिया और देकर ज़राए से इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश में क्या बातें नहीं फैलाई गई, उस वक्त भी यही था। हज़रत थुमामा बिन उसाल रज़ी अल्लाह तआला इनके कानों तक भी इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ बहुत सारी बातें पहुँची, यहाँ तक कि वो नफ़रत करते थे, शदीद नफ़रत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, असाबे किराम के ताल्लुक से उल्टी सीधी बातें करते थे। यहाँ तक कि जब ये बात काफ़ी आगे बढ़ गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखिए कि आपके हिकमत का तरीका क्या था, आप कितने ज़हीन और फ़तीन थे, मामले को किस तरीके से आप पहचानते थे। हज़रत थुमामा बिन उसाल रज़ी अल्लाह तआला को चूँकि गलतफहमी थी इस्लाम और मुसलमानों के बारे में, तो आपने उन्हें कैदी बनाकर मस्जिद नबी के अंदर 3 दिन तक रखा। 3 दिन तक कुछ भी नहीं किया, ना कोई सज़ा दी गई, ना कोई तशद्दुद किया गया, ना टॉर्चर किया गया, कुछ भी नहीं किया गया। सिर्फ 3 दिन तक मस्जिद नबी के अंदर उन्हें कैदी बनाकर रखा गया। नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे सवाल करते, उनकी खैरियत दरियाफ्त करते, क्या हाल है। हज़रत थुमामा बिन उसाल रज़ी अल्लाह तआला ने उसके जवाब में 3 बातें कहते, इन तक्तुल तक्तुल दाद अमीन व इन तुनिम तुनिम आला शाकिरिन व इन तुरीदुल माला फसल तोता। अगर आप मुझे कत्ल करना चाहते हैं तो ये ना समझना कि मेरे कत्ल करने के बाद मेरा बदला लेने वाला, इंतकाम लेने वाला कोई नहीं होगा, नहीं, बल्कि मेरे इंतकाम में बहुत सारी तलवारें उठेंगी। आप ये ना समझना कि मुझे कत्ल करने के बाद आप लोग बच जाओगे, बहुत सारी तलवारें, बहुत सारे अफराद होंगे जो मेरे कत्ल का बदला लेंगे, इंतकामी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन अगर आप मुझे यूं ही छोड़ देते, मेरे पर कोई जुल्म नहीं करते या मुझसे कुछ लेते नहीं हैं, तो ये ना समझना कि मैं एहसान का बदला एहसान से ना चुकाऊं, मैं इतना गया गुजरा नहीं हूँ। हाँ, अगर आपको मुझे पकड़कर कैदी बनाकर, बंदी बनाकर कुछ पैसा चाहिए, फसल, आप सवाल कीजिए, जितना मांगोगे उतना मिलेगा, जितना पैसा चाहिए उतना तुम्हें दे दिया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इस जवाब का कोई भी रद्द अमल पेश नहीं करते, चले जाते मुस्कुराते हुए। 3 दिन तक यही हालत जारी थी, आप सवाल करते वो यही जवाब देते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जाते। 3 दिन के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनको आज़ाद कर दिया जाए, कोई बाज़पुर सुने की गई, कोई मुआखजा नहीं, किसी किस्म का कोई जुल्म और तशद्दुद नहीं, आके छोड़ दो। जब इन्हें आज़ाद किया गया, अजब असीरी थी, अजब रिहाई थी कि आज़ाद करने के बाद ग़ुलाम बना लिया, सीधे जाकर गुस्ल किया, गुस्ल करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने के बाद उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा, जो इस पूरे वाक़े का लुब लबाब है, पूरे वाक़े का निचोड़ है इस जुमले के अंदर। कहा कि अल्लाह के रसूल, इस्लाम के कबूल करने से पहले अगर मेरी निगाह में कोई सबसे बुरा और नापसंदीदा चेहरा था तो वह आपका था, लेकिन अब इस्लाम के कबूल करने के बाद मेरी निगाहों में सबसे हसीन और सबसे प्यारा अगर कोई चेहरा है तो वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। ये नफ़रत मोहब्बत में कैसे तब्दील हो गई, और ये नफ़रत क्यों पाई गई थी, आपका चेहरा सबसे ज़्यादा बुरा क्यों लगता था,
इसलिए कि लोगों ने गलत फहमियाँ फैला दी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुराइयाँ कर कर के झूठी खबरें फैला कर आपकी शख्सियत और आपके दीन को बदनाम किया था। लेकिन तीन दिन में हजरत उसामा, हजरत सुमामा बिन उसाल रज़ी अल्लाह तआला, जब उन्होंने देखा कि मुसलमानों के मामला तो ऐसे नहीं हैं जैसा लोगों ने मुझको बताया था, जैसी खबरें मुझ तक पहुँची थी, बल्कि इसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है, यहाँ तो मोहब्बत पाई जाती है। एक ग़ुलाम अपने आका के बाजू में आकर मस्जिद में नमाज अदा करता है, कोई ऊंच नीच कोई फ़र्क यहाँ पर नहीं रखा गया है, यहाँ मुसावात है, यहाँ औरतों के साथ जुल्म नहीं होता है, बच्चियों को ज़िंदा दरगोर नहीं किया जाता है, ज़िंदा दफन नहीं किया जाता, किसी किस्म का कोई जुल्म कोई सितम नहीं है। उन्हें हैरत हुई कि वो बातें जो झूठी थी मुझ तक पहुँचाई गई थी, उन्हीं की बुनियाद के पर मैं नबी से और उनके दीन से नफ़रत करता था। नफ़रत की ये चादर, तासुब की ये चादर जब निगाहों के सामने से हटा दी गई तो हकीकत उनके सामने आ गई। इस वाक़े के तनाजुर में मैं यही कहूँगा कि आज लोग इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने की कितनी भी कोशिशें करें, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उस गंदगी को, तासुब की उस चादर को, झूठ और फसाद को, इस्लाम और मुसलमानों के पर लगाए गए इल्ज़ाम को साफ़ करने की कोशिश करें, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। वो अपनी कोशिश करें, हमें अपनी कोशिश करना है। वो नेकी, झूठ और फसाद के लिए मेहनत करते हैं, हम ईमानदारी और सच्चाई लोगों के सामने पेश करने की कोशिश करें। ये सबसे बड़ा जिहाद है मुसलमानों के लिए कि जुल्म और झूठ के ख़िलाफ़ जो कि इस्लाम के बारे में मुनज़्ज़म तरीके से फैलाया गया है, उसे अपने अमल के ज़रिए साफ़ करें, अपने मामलात, अपनी तजारत, अपने रहने सहने का अंदाज़ इतना शानदार बनाएं कि गैर मुस्लिम उसके जहन व दिमाग में कितनी भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत हो, अगर वो हमारे माहौल, हमारी सोसाइटी के अंदर आए तो उसे अच्छाई का, सुकून का और करार का मज़ा मिले, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। तो ये आठ मोहब्बतें थीं। आठ मोहब्बतों का तज़किरा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि इन मोहब्बतों को अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पर तरजीह मत दो, वरना अजाब आएगा, और आज ये अजाब मुसलमानों के पर मुसल्लत है। हमारे रहने सहने के तरीके, मामलात ज़िंदगी, तजारत, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर हम ये कहें कि मुसलमानों ने वाकईतन इस्लाम को फॉलो किया, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत को तरजीह दी, हम नहीं साबित कर सकते। ये अल्लाह का अज़ाब है जो हमारे पर मुसल्लत किया गया, उसकी मोहब्बत को क़ुरबान करने की वजह से, रसूल की मोहब्बत को क़ुरबान करने की वजह से, इस्लाम के पर लगाए गए इल्ज़ाम को सही तरीके से साफ़ ना करने की वजह से। चलिए मैं कुछ मिसालें दूँ ताकि मालूम हो कि असहाबे किराम ने दुनिया की इन मोहब्बतों को अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत के मुकाबले में कभी तरजीह नहीं दी। अगर बाप उनके मुकाबले में आ गया दीनदारी की बुनियाद के पर, उसकी बात को नहीं माना, कितनी भी कोशिश और कितना भी जुल्म सितम किया गया, अपने बाप की बात को नहीं माना। बेटा, बेटे को भी उन्होंने कभी तरजीह नहीं दी, कभी तरजीह नहीं दी, औलाद को छोड़ने के लिए तैयार हो गए। दुनिया भी जो मोहब्बतें थीं, असहाबे किराम ने कभी उन्हें तरजीह नहीं दी, चाहे वो अपने मकान की हो, माल की हो, या अपने भाइयों की, अपने कबीले की। चंद मिसालें मैं आपको दे रहा हूँ। हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला, ये रूम के रहने वाले, मक्का के अंदर आए। मक्का में आने के बाद अल्लाह ने इनकी तिजारत में, कारोबार में बड़ी तरक्की दी। तरक्की करते करते तिजारत काफ़ी वसी हो गई। अब इस्लाम के कबूल करने के बाद जब मुशकिन मक्का ने मुसलमानों के पर बहुत जुल्म किया, हिजरत करने का हुक्म हुआ, मुसलमान अपना घर बार, सारी चीज़ों की कुर्बानी देकर अपने ईमान, अपने अकीदे के तहफ़ के लिए मदीना रवाना हो गए। हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला ने भी हिजरत के लिए मदीना रवाना होने लगे। मुशरिकीन आड़े आ गए, कहा कि नहीं जाने देंगे, यहाँ आए थे, तुम्हारे पास कुछ नहीं था, हमारे साथ रहकर तुमने मेहनत की, तरक्की की, अब ये सारा माल मदीना ले जाना चाहते हो, नहीं ले जाने देंगे। कहा कि ठीक है, एक काम करो, अगर मैं अपनी पूरी प्रॉपर्टी, पूरा माल तुम्हारे हवाले कर दूं तो। कहा कि ठीक है। अब एक दुनियादार इंसान के लिए दुनिया की प्रॉपर्टी से बढ़कर क्या होता है। कहा कि ठीक है, सारा माल हमें दे दो और मदीना चले जाओ। फौरन तैयार हो गए।
तनहा जिस मौके पर एक कपड़ा पहने हुए अपनी पूरी तिजारत पूरी प्रॉपर्टी को कुर्बान करके अल्लाह के दीन के लिए मदीना रवाना हुए, मदीना पहुँचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए ये पैगाम और ये ख़बर दी जा चुकी थी। हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी पूरी प्रॉपर्टी पूरा माल पूरी तिजारत को छोड़कर अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत में सारी कुर्बानियाँ देते हुए मदीना पहुँच रहे हैं। जब मदीना पहुँचे तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सुहैब ने नफ़ा कमाया, सुहैब ने नफ़ा कमाया कि अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत को अहमियत दी। यही बात है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। कुरान मजीद कह रहा है कि दुनिया की मोहब्बतों को तरजीह ना दी जाए अल्लाह उसके रसूल के मुकाबले में। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला दाई इस्लाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का से मदीना हिजरत करने से कबल एक या दो साल पहले वो मदीना आ चुके थे। आपने उन्हें दाई बनाकर भेजा था और इनकी दावत बड़ी शानदार बड़ी हिकमत से भरी हुई थी। इतनी कोशिश की कि आपके मक्का से मदीना आने से पहले पहले शायद मदीना का कोई घर बाकी बचा हो जहां इस्लाम की तालीम ना पहुंची हो। इतनी बेहतरीन जिद्दोजहद की थी उन्होंने, इतनी मेहनत की थी अल्लाह के दीन को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाने के लिए। जंगे बद्र में इनका भाई कैदी बनाया गया जो कि मुशरिक था, उन्हें एक अंसारी सहाबी कैदी बना रहे थे। तो उन्होंने कहा उस अंसारी सहाबी से कि इन्हें अच्छे तरीके से बांधना, अच्छे तरीके से कैदी बनाकर हिफाजत के साथ रखना, इसलिए कि इन्हें आज़ाद करने के लिए रिहाई दिलाने के लिए इनकी माँ बदले में फिदिये के तौर पर तुम्हें बहुत दूध वाली ऊँटनियाँ देगी। उनके भाई ने कहा कि मुसअब तुम मेरे भाई हो, मेरे बारे में ऐसी बातें कर रहे हो? कहा कि नहीं, तुम मेरे भाई नहीं हो, ये अंसारी मेरा भाई है। यहाँ ईमान का रिश्ता देखा जाता है, खून के रिश्ते नहीं देखे जाते हैं। कैसी मोहब्बत रही होगी सोचिए और गौर कीजिए असहाब इकराम की, जिनकी बुनियाद के पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़वान, अल्लाह उनसे राज़ी वो अल्लाह से राज़ी, इतना अजीम शान खिताब उन्हें इनायत फरमाया, अपनी रजामंदी और अपनी खुशनौदी उनके पास सब्त कर दी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत व फरमाबरदारी उसी के लिए मोहब्बत और उसी के लिए नफ़रत की बुनियाद पर था। चलिए एक और दलील मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। हज़रत साद बिन रबी रज़ी अल्लाह तआला, ये एक अंसारी साहबी है, अल्लाह ने इनको माल भी अता किया था, बीवियाँ भी थीं। जब मक्का से मदीना हिजरत करके असहाब इकराम पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हंगामी हालत में मुसलमानों के लिए बेहतरीन रास्ता इंतखाब किया। ये आपकी मुदब्बिराना सलाहियत तंजीमी सलाहियत की दलील है कि मामलात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने आसानी के साथ कंट्रोल करते थे, काबू पाते थे और उसका कितना बेहतरीन हल निकालते थे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़हानत और काबिलियत की दलील है जो आपको दे रहा हूँ। जब सैकड़ों की तादाद में मुसलमान मक्का से मदीना आए, सब कुछ छोड़कर, कुछ नहीं था, तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हल निकाला? एक एक अंसारी सहाबी जो साहिब हैसियत थे, किसी को संभाल सकते थे, उनके साथ एक मुहाजिर हिजरत करने वाले सहाबी का भाईचारा कर दिया, यानी भाई बना दिया दीन इस्लाम की बुनियाद पर। और अंसार को इसीलिए अंसार मददगार कहा गया, अंसार का मतलब होता है मददगार। क्यों कहा गया? उन्होंने मुहाजरीन असहाब इकराम की ज़बरदस्त खिदमत की जिसकी मिसाल तारीख इस्लाम में आपको नहीं मिलेगी। सबसे बेहतरीन दलील हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला, इनका भाईचारा हज़रत साद बिन रबी रज़ी अल्लाह तआला के साथ किया गया। उन्होंने कहा, क़ुरबानी का आलम देखिए जो इस वाक़े के अंदर आपके सामने है, जो अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत में पेश की जा रही थी। उन्होंने कहा कि मेरी प्रॉपर्टी है, मैं उसे दो हिस्सों में तकसीम करता हूँ, एक तुम ले लो आधी और आधी मैं रख लेता हूँ। माल की कुर्बानी, आधे माल की कुर्बानी देने के लिए तैयार, बीवी की भी कुर्बानी और वो नहीं जिसे ना पसंद हो, वो बीवी जो हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ को पसंद हो। कहा कि तुम्हें जो पसंद हो कहिए, मैं उसे तलाक दूँगा, इद्दत के गुजरने के बाद आप निकाह कर लीजिए। कुर्बानी का इशार का कितना शानदार आलम था असहाब इकराम के अंदर, ये अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत की बुनियाद के पर था। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि अल्लाह तुम्हारे माल तुम्हारी औलाद में बरकत दे, मुझे सिर्फ बाज़ार का रास्ता बता दीजिए।
उनकी गैरत इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थी कि मैं अपने भाई की प्रॉपर्टी और बीवी के अंदर शरीक बनूं। उन्होंने उनकी इस कुर्बानी को कबूल किया और कहा कि अल्लाह तुम्हारी इस कुर्बानी को कबूल करे, अल्लाह तुम्हारी मोहब्बत को कायम रखे, लेकिन मैं चीज़ें मैं नहीं चाहता हूँ, मुझे नहीं चाहिए इन सारी चीज़ों को। ये अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत का आलम था। मोहब्बत का ये सिलसिला और इस ज़िम्नों की मज़ीद बातें जो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इताअत से जुड़ी हुई है, इंशाअल्लाह यूं ही जारी रहेगी। चूँकि वक्त हो चुका है इस एपिसोड के इख्तिताम का, इंशाअल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और आपकी इताअत के ज़िम्न में मज़ीद अहम बातें आपके सामने हम आइंदा एपिसोड में पेश करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।